अशोक त्रिपाठी जी हैं, स्वागत है आपका। हाँ जी नमस्ते। जी नमस्कार, कहाँ से बात कर रहे हैं? भदोही से। आपका सवाल क्या है? हमारे दो सवाल हैं। पहला यह है कि हम मंगाए थे तुलसी प्लस और आपके यहाँ डॉक्टर ने कहा कि यही खाओगे तो सर्दी जुकाम खांसी ठीक हो जाएगी। तो उससे तो फायदा हुआ। उसमें जो दवाएं पड़ी हैं वो शीत कारक हैं। एलोवेरा है और ब्राह्मी है और आंवला है और एक दवा और है। तो यही सब उसमें है, उसे खा रहे हैं। कब से खा रहे हैं आप इसको? 3-4 दिन हुआ। और आपका दूसरा सवाल क्या है? दूसरा यह है कि हमारी बहन को घुटने में दर्द है। उम्र क्या है उनकी? उम्र है उनकी 66-67 वर्ष। ठीक है जी। अच्छा देखिए, यूनानी से आप कोई भी पुरानी बीमारी को 4-5 दिन में फ़ायदा का मत सोचे। ये 2-4 दिन में 5 दिन में फ़ायदा तो एलोपैथ से होता है, जाहिर है वो आपने कर लिया होगा। तो 4-5 महीने दवा लें। अभी 4-5 दिन हुए हैं, मैं तो कहता हूँ 5-7 दिन के बाद ये दवाएं फ़ायदा शुरू करती हैं, शुरू भी ज़रा सा रोज़ाना। और आप देखें कि आपके किचन में जो पीपले हैं, ये आधी पीपल रोज़ाना चबा के खाएं और गर्म पानी पिएं। और आपको इंतज़ार करना चाहिए इसके फ़ायदे के लिए। वरना माजून आर केयर है, वो भी 5-6 महीने खानी पड़ती है। अगर पुरानी कोई बीमारी है, उसे जड़ से निकालना है तो यूनानी उसके लिए बेहतर इलाज हो सकता है, अगर मरीज़ सब्र संयम वाला हो। तो इतनी जल्दी मत करिए। ऐसी तरह बहन के आपको दर्द जा सकता है, लेकिन 5-7 दिन के बाद तो फ़ायदा शुरू होता है। अगर वो इस बात पर तैयार है कि 4-5 महीने इलाज करना है, तो फिर एक गोंद स्याह आता है, इसे काला गोंद कहते हैं। असली लेना आपकी जिम्मेदारी है। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम खाएं। ये 15-16 रुपए का विश्व स्तरीय इलाज है। ये एक रॉ मटेरियल है, इसको पाउडर बना लें। असली लें और पाउडर बना लें। कड़वा बहुत होता है। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम। अगर आप अपनी बहन को खिलाते हैं तो सब्र के साथ अगर इलाज करें तो ये 100 ग्राम भी अगर असली मिल गया तो अपने ख़त्म होने से पहले आपको बहन को रोग मुक्त करने की ताकत रखता है।